अस्सलाम वालेकुम जी प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि सब भाईजान वीवर ठीक ठाक होंगे। मैं हूं सुभान अली और आप देख रहे हैं फ्री फ्लाई पैरिस 102। तो जो आज की वीडियो है ना मेरी, वो आ गए हैं अपने नए कॉकटेल के बच्चे आ गए हैं, आपको अभी दिखाते हैं माशाल्लाह से। सब भाइयों ने कमेंट में माशाल्लाह ज़रूर लिखना है इनको देख के, और वीडियो को लाजमी लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर वीडियो को लाइक करने के मेरे को पैसे लगते हैं तो मुझे बता दें, मैं आपको पैसे सेंड कर दूँगा। प्लीज़ यार सपोर्ट करें, वीडियो को लाइक करें। और अभी आपको मैं दिखाता हूँ कितने बच्चे आए हैं कॉकटेल के और कौन कौन से हैं, किस कलर के हैं, अभी आपको दिखाते हैं। जो अभी मैं आपको कॉकटेल के बच्चे दिखाने लगा हूँ, जो लेकर आया, आपने कम से कम इस एज के पैरेट लेने हैं ताकि अच्छे तरीके से ट्रेन हो जाएँ, फ्री फ्लाई के लिए ट्रेन हो जाएँ। तो अभी आपको दिखाता हूँ। माशाल्लाह से ये हैं अपने जी, ये है माशाल्लाह से 4 चिक्स हैं, 3 वाइट हैं और एक ग्रे है। ये देखो माशाल्लाह से कम कोई भी पैरेट हो आपने ना इस एज का लेना है। ये इस एज का, ये देखो माशाल्लाह से अभी लेकर आए इनको। इनके पेरेंट ही पहले फीड करवाते थे, अभी हम फीड कराएंगे शाम को और आपको दिखाते हैं अगली वीडियो में इनको कैसे फीड करानी है। और ये थे आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो वीडियो अच्छी लगी तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। अगर आप पहली दफ़ा बच्चे ट्रेन करने लगे हैं तो इस एज के कम से कम बच्चे लें, छोटे बच्चे ना लें। मैं अभी दूसरी तरफ कैमरा करके आपको दिखा देता हूँ कि हाथ में पकड़ के कम से कम इस एज के बच्चे हों। ये जो है ना, ये थोड़ा सा बड़ा है, लेकिन कोई नहीं, हम इसको ट्रेन कर लेंगे। जैसे हम पारिस के आ गए हैं फुल, ये देखें कवर हो रहा है, अभी ये कवर हो रहे हैं, ये देखें। तो ये देखें कम से कम इस एज का ना, इसकी एज का यानी कि हो, फिर आप इनको फ्री फ्राई के लिए रेडी या हैंड टाइम कर सकते हैं। ये देखें माशाल्लाह, इससे छोटा नहीं आपने बच्चा लेना। तो अभी आपने देखे हैं कि माशाल्लाह से 4 चिक्स हैं, 3 वाइट और एक ग्रे है। तो इनकी वीडियो आपको रोज़ वीडियो सेंड करेंगे इनकी ट्रेनिंग की। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगेगी। और कम से कम इस एज का आपने पैरेट लेना है, आपने जब फ्री फ्लाई के लिए रेडी करना है। छोटा बच्चा ना लें, छोटा बच्चा आपसे नहीं अच्छे तरीके से ट्रेन होगा या नहीं एहतियात की जाएगी आपसे। बड़ा बच्चा थोड़ा सा होगा, जल्दी एडजस्ट हो जाएगा, जल्दी ट्रेन हो जाएगा। ये थी मेरी आज की वीडियो और उम्मीद करता हूँ सब भाइयों को वीडियो अच्छी लगी होगी।